दमादम। आज का मेन्यू ये शेफ की पसंद। कोई अव्वल है कोई तो फेल है, बदलो इन्हें अपने खाने का अंदाज। सुन में आए कंपटीशन नंबर 1 इन इंडियन डिश। करारा चाट मसाला डाले जीत ले हमने ये सारे तड़का मसाला मार चटपटा खाना तैयार, बदलो इन्हें अपने खाने का अंदाज। शामिल है देखो देसी सारा, हर स्वाद सारी इंडिया चखेगी। गुमनाम नाम थे ये सारे, पहचान सारी दुनिया में होगी। जादू है हाथों में, सारी दुनिया को उंगली चटा देंगे। यकीन है जीतेंगे, यह हम पे ये सबको दिखा देंगे। लाएगा ये दौलत, लाएगा ये शौहरत, बदलेगा किस्मत।